तो गाइस कैसे आप सभी लोग आए हो, आप सभी लोग बड़े होंगे। तो गाइस एक और नेक्स्ट वीडियो पर। तो भाई आज एक नया भाई क्या बोलते हैं नया भाई ये आया है भाई। आज तो नहीं भाई, पहले आ गया था, पर भाई एक आज खेलने वाला हूँ भाई, इसकी वीडियो डालूंगा। तो भाई देखते हैं। भाई आप सोच रहे हो कि भाई टॉपअप भाई कैसे हुआ। भाई मेरे दोस्त ने करा रखा है भाई मैंने खुद नहीं करा रखा है टॉपअप। तो भाई सॉरी गाइस, सॉरी भाई, प्लीज सॉरी ब्रो, लास्ट बार। भाई क्या बोलते हैं भाई, रेगुलर वीडियो डाल नहीं सकता हूँ भाई मैं। भाई स्कूल होते हैं भाई, तभी इसके लिए नहीं डाल पाता हूँ। तो भाई तभी मैं क्या बोलते हैं तभी नहीं डाल पाता हूँ। तो गाइस सॉरी उसके लिए भाई। अब मैं डालने की कोशिश करूँगा पक्का गाइस, पक्का। चलो चलो शुरू करते हैं। आगे बंदा भी सही आया है। वो कौन से नहीं बेटा, स्काइलर वो कौन से नहीं जीत सकता। सॉरी गाइस, थोड़ा वो बोल दिया, सॉरी गाइस। मतलब दोनों कैरेक्टर बेस्ट हैं। वुकोंग वीएस भाई स्काइलर क्या होता है आप देखते हैं। आगे पर कैसे है तो हाँ भाई। अरे एक भी ग्लूवॉल नहीं है इसके पास, ये तो इसको तो यार भाई पैसा फेंकूंगा। ये लाइक दे दिया बंदे ने भाई साहब, लाइक दे दिया भाई। आगे बंदा भी सही आया, मतलब ऐसी बात नहीं है, आगे भी बंदा सही है। सर मैं एक 5-0 से तो नहीं हारेगा, मतलब 5-0 से तो नहीं हारेगा, मतलब एक ना एक पॉइंट तो करेगा यार। लग तो तगड़ा बंदा है। अब देखते हैं 5-0 करने की करूँगा, देखूंगा। ना ब्रो ना, वुकोंग ब्रो वुकोंग। ये बेटा ना बेटा ना ये भी सही है यार जाला। भाई आज मैंने भाई 1000 डायमंड उड़ाए भाई, कुछ नहीं खुला, कह रहा हूँ कुछ नहीं। ये ग्लू वाली की स्किन खुली बस, उसमें जो विंटरलैंड वाली नहीं आई है भाई, जिसमें ब्लैक टी शर्ट भी मिल रही है भाई, वही भाई कुछ नहीं खुली बोल रहा हूँ। भाई यार मैंने कहा था एक ना एक भाई इसको फेक डैमेज लग रहे थे भाई, मैं मर जाता भाई। ये फेक डैमेज लग रहे थे यार इसको भाई, सांप। अब देखते हैं भाई। भाई ये दिन के लिए है भाई इस पास भाई, मतलब उसके परमानेंट है भाई, दिन के लिए इस पास जो आप देख रहे हैं ना। भाई एक शॉट कनेक्ट होता मैं उसी से नहीं गया भाई। जिसने लाइक नहीं कर रखा है भाई लाइक कर देना, जिसने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है भाई सब्सक्राइब कर देना प्लीज गाइस, प्लीज। तो गाइस यहाँ पर को हमारा बुआ होते हुए भाई जिसने लाइक नहीं कर रखा भाई लाइक कर देना, जिसने सब्सक्राइब नहीं कर रखा भाई सब्सक्राइब करना। तो तब तक ले भाई चलते हैं, बाय बाय गाइस, सल्यूट है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।